हिमाचल प्रदेश का एक घना जंगली रास्ता, चारों तरफ ऊंचे देवदार के पेड़ और बगल में ही पहाड़ का एक छोटा सा झरना बह रहा है। सड़क के किनारे पुराने तरीके से बना एक बांस का और मिट्टी का ढाबा था। ढाबे के अगले हिस्से में एक बड़ा सा चूल्हा जल रहा था। उस चूल्हे के आगे पर लंबे लंबे बांस के टुकड़े भुने सेके जा रहे थे। उन बांस के टुकड़े से देसी चिकन की खुशबू हवा फैल रही थी। हेमराज अपना तराजू पकड़े हुए गंभीरता से वजन तोल रहा था। कमला देवी बगल में ही रखी छोटी सी वनदेवी की मूर्ति को फूलों की माला पहनाकर प्रणाम कर रही थी। कुछ लोग वहीं पर केजी बम्बू चिकन खा रहे थे और कुछ लोग पार्सल ले जा रहे थे। अरे देखो हेमराज, अगर वनदेवी की कृपा ना हो तो हमें ये रोजगार कहाँ से मिलता। ये बांस, ये मुर्गी, ये आग सब उस वनदेवी का दिया हुआ आशीर्वाद है। इसलिए तौल में 1 ग्राम भी इधर उधर नहीं होना चाहिए। धर्म पर विश्वास रखेंगे तभी हम जिंदा रहेंगे। सच कहा कमला, इसलिए मैं हर टुकड़े को ध्यान से तौलता हूँ। गलती से भी किसी को कम नहीं जाना चाहिए। ग्राहक भगवान के समान होता है। तभी हेमराज आवाज लगाता है, अरे टिंकू कहाँ गया रे? क्या हुआ? उस टेबल पर रखे सारे ग्लास धो दिए क्या? ऐसे कहता है तो टिंकू एक हाथ में आधा धुला हुआ ग्लास, दूसरे हाथ में एक छोटा सा कीड़ा पकड़े हुए दौड़ता हुआ आया। उसके चेहरे पर मासूमियत साफ झलक रही थी। पापा, इस कीड़े को देखिए, क्या ये बम्बू चिकन खाता है? इसका मुंह तो बहुत छोटा है ना। फिर अगर इसको 1 किलो चिकन दे दे तो ये कैसे खाएगा? क्या इसका पेट फट जाएगा? अरे बेवकूफ, तुझे इस कीड़े से क्या लेना देना है? वो कीड़ा है और ये चिकन है, दोनों अलग अलग है। जाकर ग्लास दो, वरना ग्राहक आकर तेरे सिर पर मारेंगे। ग्राहक मेरे सिर पर क्यों मारेंगे पापा? वे चिकन खाते हैं या मेरे सिर से फुटबॉल खेलने आते हैं? अगर उन्होंने मेरे सिर को चिकन समझ लिया तो क्या वो मेरे सिर पर मसाला लगाकर बांस के अंदर डाल देंगे? ऐसे कहता है। अरे कमला, तूने ही इसे पैदा किया है या जंगल में किसी पेड़ पर से मिला था ये? इसके पागलपन वाले सवाल मेरा दिमाग गर्म करते हैं। उधर देखो, तुम्हारा बड़ा बेटा आ रहा है, बिल्कुल महाराजा की तरह तैयार होकर आ रहा है। रणवीर जीन्स पैंट, एक महंगी शर्ट पहने, बालों में जेल लगाए और काला चश्मा पहने बड़े स्टाइल से अंदर आया। हाथ में एक फोन पकड़े हुए वो किसी से बात करने का नाटक कर रहा था। वाह, क्या खुशबू है, लेकिन ये जगह बहुत ही चीप घटिया लग रही है। पापा, कितने दिन हम यहाँ धुएं और मिट्टी में जिएंगे? चलिए शहर चलते हैं। वहाँ हम कोई कैंडिड फ्राइड चिकन जैसा चीज खोलेंगे। यह बांस में पकने वाला तरीका बहुत पुराना हो गया है। रणवीर, मुंह बंद रख। तुझे यह हवा या मिट्टी शायद पसंद न हो, लेकिन ये हमारे लिए जान है। अगर तेरा बस है तो यहाँ काम कर, वरना जाकर बाहर आवारागर्दी कर। यूं ही बैठे बैठे पैसे मत मांग। पैसे ना मांगो तो फिर मैं अपना लाइफस्टाइल कैसे मेंटेन करूं? यह चश्मा, यह घड़ी, इन सबको मेंटेनेंस चाहिए ना पापा। टिंकू देख, तेरा भाई कितना हैंडसम लग रहा है। अरे हाँ भैया, तुम एकदम फिल्म के हीरो की तरह लग रहे हो। लेकिन फिल्म हीरो तो बर्तन नहीं धोते ना, तो फिर तुम बर्तन कब धोगे? मैं बर्तन क्यों धोऊंगा रे? मुझे तो मालिक बनना है। बर्तन तू धोएगा, वजन पापा तोलेंगे और मैं बस गले पर बैठकर नोट गिनूंगा। वो मेरी कला है। रोशनी कम हो रही थी। ढाबे के पास एक कार आकर रुकती है। उसमें से विक्की और मुनी नाम के 2 युवक उतरते हैं। वे देखने में एकदम धोखेबाज लग रहे थे। उन्होंने ऑर्डर दिया। चिकन खाते हुए रणवीर को ध्यान से देख रहे थे। रणवीर अपने पिता के साथ गल्ले को लेकर झगड़ रहा था। पापा, अभी जो टूरिस्ट आए थे ना, उन्होंने 100 रुपए ज्यादा दिए ना, वो मुझे दे सकते हो ना? तुम्हारे पास किसी चीज की कमी नहीं है ना? दिन में कितने किलो बेच लेते हो तुम? उन्होंने जो टिप दिया है रणवीर, वो होटल के काउंटर में जाएगी, तुम्हारी अय्याशी के लिए नहीं। रणवीर गुस्से से ढाबे से दूर जाकर बैठ गया। यह देखकर विक्की और मोनी उसके पास गए, उससे बात करने लगे। ए ब्रदर, इतनी टेंशन क्यों है? तुम्हारी रेंज, तुम्हारा हिसाब, तुम्हारा लेवल यहाँ नहीं, शहर के बड़े क्लब में होना चाहिए। कम से कम आपको तो समझ में आया ब्रदर। मेरे पापा को तो कुछ समझ में नहीं आता। इन बांस के टुकड़ों में चिकन बेचने से क्या मिलता है? 1 किलो फिक्स रेट है, मुनाफा बहुत कम है। अरे यही तो गलती कर दी रणवीर। व्यापार का वसूल है कि ग्राहक को 1 किलो बोलो, लेकिन सिर्फ आधा किलो दो। फिर देखो मुनाफा कैसे बढ़ता है। आधा किलो? लेकिन पापा तो तौल कर देते हैं ना, तराजू में तो दिख जाएगा ना।
सिंपल है ब्रदर, हमारे पास एक जादुई पत्थर है। यह देखने में बिल्कुल आपके पास जो 1 किलो का बाट है ना, वैसा ही लगता है, लेकिन उसका असली वजन सिर्फ आधा किलो होता है। अगर तुम इसे तौलोगे तो चिकन के टुकड़े कम जाएंगे, लेकिन काटा 1 किलो पर ही रुकेगा। तुम्हें डबल पैसे मिलेंगे। क्या कहते हो? प्लान तो अच्छा है, लेकिन पापा नहीं मानेंगे। मैं तुम्हें एक तरकीब बताता हूँ। अपने पापा से कहो कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए 1 हफ्ता तक आराम करें। इस 1 हफ्ते में तुम सब मैनेज करो। जो मुनाफा होगा उसमें से आधा हमें दे देना, आधा तुम रख लेना। अगर कोई झगड़ा करे तो ओरिजिनल वाला बाट निकाल कर दिखा देना। झूठ बोल देना कि आपकी आंखें खराब है। रणवीर की आंखें चमक उठी। डन, पक्का। कल से यह ढाबा मेरे कंट्रोल में रहेगा। अगले दिन रणवीर ने अपने पापा को कुछ मीठी मीठी बातें बताकर घर भेज दिया। कमला देवी भी उनके साथ चली गई। सिर्फ टिंकू ढाबे पर रणवीर की मदद के लिए रुक गया था। विक्की और मोनी वहीं बैठकर अपना प्लान लागू होता हुआ देख रहे थे। अरे भैया, पापा कहाँ गए? क्या उन्हें बुखार आया? अच्छा, अगर चिकन को बुखार आ जाए तो वो सख्त हो जाता है या मुलायम? पापा बाहर गए हैं, अब से मैं ही बॉस हूँ। तू जाकर वो टेबल साफ कर, ग्राहक आ रहे हैं। एक ग्राहक आया और बोला, बामो 2 किलो बैम्बू चिकन पार्सल कर दो। रणवीर ने धीरे से विक्की का दिया हुआ वो नकली चोर वाला बाट निकाला और तराजू में रखा। आधा किलो टुकड़े डालते ही सुई 1 किलो तक पहुंच गई। ऐसा उसने 2 बार किया और पार्सल दे दिए। ये लीजिए सर, एकदम करेक्ट 2 किलो। हमारे यहाँ तौल में कोई धोखा नहीं होता। उस ग्राहक के जाते ही रणवीर हंसते हुए बोला, देखा ना कितना आसान है। पापा बेवकूफ है, बेवजह ज्यादा टुकड़े डालते हैं। अरे रणवीर, तुम तो बिजनेस में एकदम तोप हो। अगर ऐसा ही 1 हफ्ता किया तो हमारे पास लाखों रुपए आ जाएंगे। टिंकू ये सब देख रहा था। उसे उस बाट पर शक हुआ। उसने धीरे से उस बाट को पकड़कर देखा। वह बहुत ही हल्का था। बगल में ही पापा का इस्तेमाल किया जाने वाला पुराना बाट रखा था। भैया, यह बाट हवा में उड़ रहा है और वो वाला जमीन पर टिका हुआ है। मतलब क्या इस बाट के पंख निकल आए? क्या ये बड़ा होकर पक्षी बनेगा? अरे मैंने कहा था ना, जाकर बर्तन धो। उन बाटों से तेरा क्या काम है? वो मेरे स्पेशल बाट है। टिंकू को कुछ समझ में नहीं आया, लेकिन उसने उन दोनों बाटों को एक कपड़े में बांधकर अपने पापा को दिखाने का फैसला किया। रणवीर पैसे गिनने में मग्न हो गया और टिंकू चुपचाप खिसक कर घर चला गया। घर पर हेमराज बैठा हुआ था। टिंकू दौड़ता हुआ गया और उन 2 बाटों को पापा के सामने रख दिया। पापा देखो, भैया के पास 2 बाट है, एक भारी और एक हल्का। भारी वाला बाट रो रहा है और हल्का वाला बाट हंस रहा है, और भैया तो हल्के वाले बाट से चिकन तौल कर दे रहे हैं। ऐसा क्यों पापा? हेमराज ने उन बाटों को पकड़कर देखा तो उनका खून खौल उठा। अरे धोखा! मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरा बेटा इतना बड़ा विश्वासघात करेगा। इस वन देवी की कसम, अगर इसे ऐसे ही छोड़ दिया तो हमारे वंश पर कलंक लग जाएगा। चल टिंकू, अभी इसी वक्त इंस्पेक्टर चौहान के पास चलते हैं। अंदर इंस्पेक्टर चौहान अपनी कुर्सी पर पीछे की तरफ टिक कर बैठे थे। उनके सामने टेबल पर फाइलें नहीं बल्कि तरह तरह के मिठाई के डब्बे और समोसे रखे थे। दीवार पर अपराधियों की तस्वीर के बगल में चिकन बिरयानी और मटन बिरयानी की तस्वीरें चिपकी हुई थी। क्या पांडे, तुम्हें पता है ना इस दुनिया में सबसे बड़ा क्राइम क्या है? अरे पता नहीं सर, शायद मर्डर होगा। नहीं पांडे, पेट भर जाने वाले भोजन में मिलावटी करना या तौल में धोखा देना अन्ना भगवान के समान होता है। मेरे सामने रखे इस समोसे को देखो, ये कितने मासूम लग रहे हैं, और कोई इसे कम तौल कर दे तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। तभी हेमराज अंदर आया। उसने सारी बात बताई और वो बाट दिखाया। क्या हेमराज, मेरे फेवरेट बाम्बू चिकन की तौल में धोखा? अपनी 20 साल की सर्विस में मैंने ऐसा जुल्म नहीं सुना। पांडे, जीभ निकाल। अब बाम्बू चिकन चोरों का पता एड्रेस ही बदल देंगे। ढाबे पर रणवीर, विक्की और मोनी एक बड़ा सा केक काटकर जश्न मना रहे थे। तभी पुलिस की जीप आकर रुकी। चौहान स्टाइल से नीचे उतरे। क्या बात है ब्रदर्स, जश्न बहुत जोरों पर है। हमें भी 1 किलो चिकन पार्सल कर दो, लेकिन वजन मैं खुद तौलूंगा। रणवीर कांपते हुए बोला, अरे सर, आप यहाँ पर आइए सर, चिकन मैं आपको फ्री में देता हूँ। फ्री में नहीं चाहिए रे बाबू, वह बाट इधर ला। चौहान ने उस नकली बाट को पकड़कर हंसते हुए कहा, यह है तेरा 1 किलो का बाट। ये 1 किलो नहीं है रे, मेरे हाथ में तो लड्डू जैसा है। ये उसके बराबर ही भारी है। पांडे, इन्हें अरेस्ट करो। विक्की और मोनी भागने की कोशिश की, लेकिन पांडे ने उन्हें पकड़ लिया। हेमराज आगे आया और बोला, अकला है या नहीं रणवीर? जिस काम धंधे पर हमारा भरोसा है उसके साथ ही धोखा करेगा? यह वन देवी हमें अन्न दे रही है और तू उसी को चूना लगा रहा है।
देख लड़के, कोई चोरी करे तो शायद छोड़ दूं, लेकिन खाने पीने के मामले में कोई धोखा दे तो मैं उसे नहीं छोड़ता, क्योंकि मुझे भूख की कीमत पता है। तू लोकल है, इसलिए तेरे पिता की इज्जत के खातिर तुझे छोड़ रहा हूँ, लेकिन इन दोनों को मैं अंदर जेल में डाल दूंगा। रणवीर उनके पैरों पर गिरकर रोने लगा। मुझे माफ कर दीजिए सर, पैसे के पागलपन में मेरी आंखें अंधी हो गई थी। अब से मैं मेहनत करके काम करूंगा सर। टिंकू बीच में आकर बोला, सर तो फिर चोर बाट की क्या सजा है? क्या इसे हम जेल में डालेंगे? क्या इसे भी जेल वाली ड्रेस पहनाएंगे? इंस्पेक्टर साहब हंसते हुए, इसकी सजा ये है कि इस पत्थर को हमेशा देसी मुर्गी की सब्जी में डालकर उबालना होगा, तभी इसे अकल आएगी। ऐसा कहकर पांडे, उस बाम्बू चिकन को निकाल, भूख बहुत जोरों से लगी है। ऐसा कहते ही सभी लोग हंसते वक्त हेमराज गर्व के साथ अपनी असली बाट चिकन में तोलने लगता है और रणवीर बर्तन धोने के लिए तैयार हो जाता है। सीख, इंसान कितनी भी ऊंचाई पर क्यों न पहुंच जाए, उसे अपनी जड़ों को कभी नहीं भूलना चाहिए। मेहनत से कमाया हुआ 1 रुपया धोखा देकर कमाए गए लाखों रुपए से कहीं ज्यादा बेहतर होता है।